हेलो साथियों, राम राम। आज हम लाए हैं बोया का माइक, जो हमने अमेजन से ऑनलाइन परचेज किया था। आप देख रहे हैं, इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे। यह है बिल जो हमें दिवाली को रिसीव हुआ है। दो तारीख को हमने ऑर्डर किया था और 7 को हमें मिल गया। यह है बॉक्स। ये ऐसे पैक है। MRP इस पे 2200 रुपये लिखी हुई है। इसमें मिला है हमें ये माइक। इसकी वायर करीब 20 फीट लंबी है, बहुत लंबी वायर है। हम आसानी से इसको यूज कर सकते हैं, दूर बैठे कैमरे से या कहीं भी इसको सेट कर सकते हैं। इसमें मिली एक हमें ये इसकी पिन। ये लगती है सीधी हमारे मोबाइल में, इसको मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। और इस जैक के द्वारा हम किसी भी जैसे ऐप आपके किसी मशीन में लगाना, कोई टैप रिकॉर्डर या किसी में और में लगाना हो तो उसमें हम लगा सकते हैं। ऐसे लगा करके उसमें हम लगा सकते हैं। और इसमें हमें मिला है LR44 बैटरी सेल, जो लगता है इसके अंदर। इसको हम ऐसे खोल सकते हैं। ये खोलने के बाद में ये जो सेल है उसको हम यहां पर लगा सकते हैं। इसको इस माइक के ऊपर सेट करना है। ये भी हमें इसके साथ में मिला है। साथियों, ये आज हमने मंगवाया है, जिसको अनबॉक्सिंग आपके सामने किया है। इसको यूज करके, इस्तेमाल करके ये कैसा रहता है कैसा नहीं रहता है वो हम आपको जल्दी बताएंगे। अभी हम ये यूज कर रहे हैं। ये बाजार में एकदम सस्ता मिलता है, जो करीब 150-200 रुपये मिल जाता है। ये हमने मंगाया है, हमें पड़ा है 1030 रुपये में, जो 1030 से 1100 रुपये तक में ऑनलाइन मिलता है। बोया का माइक है, बोया M1।
अभी हम ये यूज़ कर रहे हैं जो बाजार में 150-200 रुपये का मिलता है। इसकी वॉइस आप सुन रहे हैं जिससे अभी हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसका हम रिकॉर्ड करके आपको जल्दी बताएंगे, इसकी आवाज़ कैसी रहती है कैसी नहीं है वो हम आपको जल्दी बताएंगे। उसके अलावा हमारे पास बहुत सारे आइटम हैं जिसके रिव्यू हम जल्दी बनाएंगे। एक ये माइक है, उसके अलावा हमारे पास ये कैमरा स्टैंड है जिसके भी रिव्यू हम बना करके आपको जल्दी दिखाएंगे। साथियों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो अपने और दोस्तों को, साथियों को शेयर करें, जिससे नए यूट्यूबर जो होते हैं उनको कोई चीज़ समझने में, देखने में आसानी रहे। किस तरह से हम इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, किस तरह से हम वीडियो बना सकते हैं, वॉइस रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं, और कम से कम खर्चे में, कम से कम लागत में किस तरह से हम बढ़िया से बढ़िया वीडियो बना सकते हैं। इसीलिए हम ये वीडियो बनाकर सबसे शेयर कर रहे हैं, ताकि जो प्रयास हम कर रहे हैं, जो हम ढूंढ करके, तलाश करके हम कर रहे हैं, वो तलाश करने की समस्या और साथियों को नहीं रहे। हमने ये सस्ता वाला माइक भी आपको बता दिया है जो हम यूज़ कर रहे हैं, और इससे थोड़ा सा महंगा, करीब 1000 से 1100 रुपये का, ये भी हमने आपको बता दिया है। अगर आपको कम खर्चे में चाहिए तो ये यूज़ कर सकते हैं। बाजार में 150-200 रुपये मिल जाता है। रेगुलर जो माइक होता है, जेनरिक माइक होता है, इसको जेनरिक माइक बोलते हैं। और ये जो है, ये कंपनी का बोया M1 माइक है।